एक ऐसा वृक्ष है जिस पर कान लगाकर सुनने से मुरली बजने की आवाज़ सुनाई देती है। हैरान रह गए ना दोस्तों? वृंदावन में वंशीवट नाम का एक ऐसा वृक्ष है जिससे आज भी मुरली बजने की आवाज़ सुनाई देती है। यह वही वट वृक्ष है जिसके नीचे खड़े होकर श्री कृष्ण मुरली बजाया करते थे और उनकी मुरली की धुन सुनकर इंसान तो इंसान, पशु पक्षी, जानवर, गाय सभी मंत्र मुग्ध रह जाते थे। इसी वंशीवट के लिए कहा जाता है, वृंदावन सो वन नहीं, नंदगांव सो गांव, वंशीवट सो वट नहीं, कृष्ण नाम सो छाँव। दोस्तों, इस वंशीवट की महिमा अपार है। श्री कृष्ण यमुना नदी पार करके इसी वंशीवट के पास अपनी गायों को चराने आया करते थे। इसी वंशीवट के ऊपर चढ़कर बंसी बजाकर श्री कृष्ण गोपियों और अपने सखाओं को बुलाया करते थे। उनकी मधुर मुरली धुन को सुनकर गोपियां दौड़ी चली आती थीं, गायें उनके पीछे चलने लग जाती थीं और आसपास रहने वाले सभी पशु पक्षी जानवर मंत्रमुग्ध होकर उनकी वंशी की आवाज़ को सुनते थे। कन्हैया इसी वंशीवट के नीचे बैठकर अपने सखाओं के साथ भोजन किया करते थे। इसलिए आज भी यहाँ साधु संतों को भोजन करने से अक्षय फल की प्राप्ति होती है। जब यशोदा मैया श्री कृष्ण को माखन चुराने के लिए डांट रही थी, तब श्री कृष्ण ने कहा था, मैया मोरी मैं नहीं माखन खायो, चार पहर वंशीवट भटकियो, सांझ पड़े घर आयो, मैया मोरी मैं नहीं माखन खायो। आज इसी वंशीवट के आसपास आश्रम है जहाँ साधु संत निवास करते हैं। इसके बारे में श्री गोपाल सहस्त्र नाम में उल्लेख आता है कि जो वंशीवट के नीचे बैठकर हृदय से गोपाल सहस्त्र नाम का पाठ करता है, उन्हें इन्हीं नेत्रों से श्री कृष्ण का दर्शन प्राप्त हो जाता है। इसलिए इसके नीचे बैठकर जप तप पाठ आदि करने का बहुत महत्व है। वंशीवट के पत्ते आदि तोड़ने को मना किया जाता है और कहते हैं यह कल्प वृक्ष से भी अधिक पवित्र वृक्ष है और इसमें साक्षात श्री कृष्ण का वास हर पल रहता है और श्री कृष्ण की बंसी की आवाज़ कान लगाकर सुनने पर आज भी वृक्ष से सुनाई देती है। यहाँ श्याम तलाई नाम का भी एक स्थान है जहाँ एक कुंड है जिसे पंचकूप कुंड के नाम से भी जाना जाता है। कहते हैं श्री कृष्ण ने अपनी बांसुरी से खुदाई करके यहाँ इस कुंड को बनाया था और इस कुंड में स्नान करने पर मनुष्य अपने समस्त पापों से मुक्त हो जाता है। इस कुंड को 5 कुओं वाला कुंड भी कहते हैं। यह वही स्थान है जहाँ श्री कृष्ण ने महारास किया था और उस महाराज में शामिल होने के लिए स्वयं महादेव यहाँ पधारे थे और गोपी वेश धारण किया था। तो ऐसी है वंशीवट की महिमा। जब भी वृंदावन जाएं तो वंशीवट का दर्शन करना ना भूलें। हरे कृष्णा, श्री राधे।